नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगी। कहानी का शीर्षक है मधुवन की होली। होली के दिन करीब थे। मधुवन में फागुन की रौनक छाई हुई थी। सभी होली का इंतजार कर रहे थे। एक दिन तालाब पर छोटू मेंढक अपने साथियों के साथ गप्पे मार रहा था। बबलू सियार ने कहा, इस बार मैं सभी के साथ जबरदस्त होली खेलूंगा। क्या शेरनी के साथ भी होली खेलोगे? मोटू भालू ने मजाक से पूछा। नहीं नहीं, शेरनी जंगल की रानी है, भला उसके साथ खेलकर मुझे अपनी मौत थोड़ी बुलानी है, बबलू सियार ने कहा। इस बार मैं खेलूंगा शेरनी के साथ होली और उसे पानी व कीचड़ में इतना भर दूंगा कि शेर राजा भी नहीं पहचान पाएगा, छोटू मेंढक बीच में उछलकर बोला। क्यों मजाक कर रहा है मेंढक? सभी ने एक स्वर में कहा। वह बोला, मैं मजाक नहीं कर रहा बल्कि सही कह रहा हूँ। शेरनी के साथ इस बार होली जरूर खेलूंगा, देख लेना तुम सब लोग। होली का दिन आया। शेरनी बच्चों के साथ गुफा में थी। शेर भी वहीं था। छोटू मेंढक दौड़ता हुआ गुफा के पास आया और ललकारा, यदि तू असली शेरनी है तो गुफा से बाहर निकल और मैं तेरे साथ होली खेलूंगा। उसकी ललकार को सुनकर शेरनी दौड़ी, पर शेर ने कहा, तुम चुपचाप अपना काम करो, ये छोटू मेंढक तो पागल है, इसके मुंह क्या लगना। शेरनी चुप हो गई। छोटू जोर जोर से शेरनी को छेड़ता रहा। शेरनी जैसे ही दहाड़ कर बाहर आने जाने लगती तो शेर उसे शांत कर देता। शेरनी ने सोचा, ये कैसा शेर है? मेंढक मुझे इतना ललकार रहा है और वह मुझे क्यों रोक रहा है? अगले ही पल फिर मेंढक टरटराने लगा। अब शेरनी के सब्र का बांध टूट गया। शेरनी को अपनी तरफ आता देख छोटू एक दलदली तालाब की तरफ भागा। शेरनी को भागते देख कर सभी समझ गए कि आज मेंढक की खैर नहीं है। अंत में मेंढक उसी दलदली तालाब में कूद पड़ा जिसमें वह रहता था। शेरनी ने भी छलांग लगा दी। मेंढक तो मिला नहीं, लेकिन शेरनी की चढ़ में सन गई। उसकी ये दशा देखकर वहाँ मौजूद बबलू सियार, मोटू भालू, पीलू खरगोश, शानू हिरन जोर जोर से हंसने लगे। इतनी देर में शेर वहाँ आ गया। शेर को देखकर शेरनी बोली, देखो उस मेंढक ने मेरा क्या हाल कर दिया। तुमने उसको कुछ क्यों नहीं कहा? क्या कहता? तुम्हें कितनी बार समझाया था पर तुम नहीं मानी। मुझे पता था यही होने वाला है। तुम्हें कैसे पता था कि ये सब कुछ होने वाला है? शेरनी ने पूछा। शेर मुस्कुराते हुए बोला, पिछली होली में उसने मेरे साथ भी ऐसे ही किया था। यह सुनते ही हंसी के फव्वारे छूट गए। शेरनी भी हंस पड़ी। फिर क्या था, सब मिलकर होली खेलने लगे। छोटू भी कीचड़ से बाहर निकल आया। बबलू सियार ने छोटू को अपनी पीठ पर बैठा लिया, क्योंकि छोटू मेंढक ने जो कहा था वह कर दिखाया था। धन्यवाद दोस्तों।